Good morning, friends. How are you, YouTubers? Today we are going to ride. एंड जस्ट मैंने सोचा कि मैं यूनिवर्सिटी तो जा ही रहा हूँ, तो व्हाई नॉट रिकॉर्ड माय राइड वाइल गोइंग टू द यूनिवर्सिटी. एंड टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट एनीथिंग एंड एवरीथिंग. ओ, कावड़ वाले लोग जा रहे हैं, मतलब कावड़ का सीज़न आ गया है. लुक, दीज पीपल walking with colorful thing on their. Oh, shit man, shit. Oh man, अरे लगा मेरे कंधे पे. उसको भी लगी. स्टॉप. देखें देखें देखें. हाँ. कुछ तो दिख रहा है. वाइट. हाँ, टर्न करते हैं. लेट्स टर्न. देखें भाई, वो ठीक ठाक है या नहीं है. आई गेस बर्ड था. और मुझे लगा नहीं था कि ऐसे आके भिड़ेगा. आई थॉट कि ऊपर से निकल जाएगा, बट एकदम से आके लगा. रहे साइड हो जा भाई. साइड. ये रहा. ओ मैन, डोंट डाई ऑन मी. जस्ट डोंट डाई. अरे बुरी हालत लग रही है भाई, बहुत बुरी हालत लग रही है. शिट मैन. ओके. आ रहा हूँ भाई. अभी पीछे से मत आना कोई. ओके लेट्स वॉक. देखें. है. ओके, उठा के पहले साइड पे चलते हैं. ओके. ठीक ठाक है या नहीं है, आई डोंट नो. ओके, आराम से. सांस तो चल रही है. लेट्स सी. हिल भी रहा है. अरे भाई, बहुत बुरी तरह से भिड़े हम दोनों. रिमूव करूं एक बार हेलमेट. लेट्स सी. ओके, थोड़ा बहुत हिलने लगा भाई. क्या करें अब. आपका आई एम गेटिंग लेट, बट लेट होना इशू नहीं है इस टाइम तो प्रायोरिटी यही रहेगी कि ये ठीक हो जाए किसी तरह. कुछ नहीं भाई, ये भिड़ गया था. तो अभी हम क्या करें. खड़े होने की कोशिश करोगे. बैक. आराम से. ओके, खड़ा तो हुआ है. वो पैर तो सॉलिड है भाई तेरे. ये बैग को ना फाड़ दे. ओ, ये तो झूम रहा है भाई. आराम से लग जाएगी. आराम से, इजी. नीचे बिठा देते हैं, यहाँ सेफ है. आई गेस इसको प्यास भी लगी होगी. इट वाज नॉट हिज फॉल्ट, बट काफ़ी लो हाइट पे ही वाज फ्लाइंग. वी बोथ डिड नॉट एक्सपेक्ट दिस टू हैपन. पानी पिलाते हैं इसको, ट्राई करते हैं एटलीस्ट. ओके. हियर इट इज. लेट्स ओपन इट. पहले ग्लव्स हटाने पड़ेंगे. पैक्ट करके चलते हैं ना हम भी सब कुछ. लेट्स रिमूव इट. ओके, लेट्स ट्राई कि ये पानी पिए. शायद धक्का करना पड़ेगा. नो, इंटरेस्टेड नहीं है बिल्कुल भी. नॉट एन इजी जॉब. ओके, थोड़ा सा गया है. इसकी चोंच ऊपर करनी पड़ेगी आई गेस मुझे. एक बार फिर से ट्राई करते हैं. है मन. थोड़ा सा. हाँ, बेटर. इस बार गया ऊपर तक किया. शायद 2-3 ड्रॉप्स तो गया होगा आई गेस. और नहीं पिएगा ये. ट्राई करते हैं. हाँ, नहीं, इतना काफ़ी है थोड़ा सा उनके लिए. तो कुछ ड्रॉप्स गला गीला हो गया आई गेस. थोड़ी देर में ठीक होना चाहिए इसको. अभी तो मुझे पता नहीं. आई डोंट नो. अगर कोई डॉग वगैरह होता तो पट्टी वगैरह कर सकते हैं कुछ और. इसको तो चोट कितनी लगी है मुझे कोई आइडिया नहीं है. आई डोंट नो कितना टाइम लगेगा इसको ठीक होने में.
साथ आई डोंट थिंक ये जाएगा। बैग में फिट आएगा? बैग में डाल के साथ ले चलें? साइड वाले बॉक्सेस में तो नहीं, अच्छा नहीं लगेगा यार, बॉक्सेस में सांस वांस नहीं आएगी, झटके भी आते हैं। ओके, रिलैक्स डूड, रिलैक्स, रिलैक्स। क्या करें क्या करें, साथ ले चलें तुझे? चलेगा बैग में? ओके। यार ये तो बहुत ही बड़ा है, फिट आने के चांस नहीं है भाई। बैग ऑलरेडी फिल्ड है, इसका साइज तो इस बैग के लिए नहीं लग रहा, अभी भी झूम रहा है थोड़ा थोड़ा। नहीं नहीं, स्पेस नहीं बनेगी। बैठेगा? नहीं, बैठने के मूड में तो नहीं लग रहा, स्टिल शॉक में है ये आई गेस। शांत शांत। नहीं होगा, अभी ट्राई करते हैं, बैग बंद नहीं होगा। वेल उस इसको लेके जाने की या पालने की मेरी कोई इंटेंशन नहीं है, आई लाइक कि ये फ्री रहे, बट मुझे और कोई ऑप्शन दिख नहीं रहा, क्या करूँ? कितनी देर में ठीक होगा, क्या पता मुझे किसी वेट को इसे दिखाना ही पड़े। आई डोंट नो व्हाट शुड आई डू, आई डोंट नो एनी एक्सपर्ट ऑन बर्ड्स। क्या करें? आई डोंट हैव एनी ऑप्शंस। लेट्स सी, अंदर तो नहीं जाएगा, डालते हैं ग्लव्स, ट्राई करते हैं। आगे बिठा के साथ ले चलूँ बैग के ऊपर ऊपर, या बैग को ओपन रखे रखे टिकेगा? क्योंकि ये उड़ नहीं रहा, सबसे मेन बात है कि ये उड़ नहीं रहा। अगर ये उड़ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, अब ये मुझसे दूर तो जा रहा है। लेट्स सी। हाँ, हिलने तो लग गया, ही इज़ गेटिंग एक्टिव। नहीं नहीं, बैग पे नहीं बैठ रहा। हाँ, हिल तो रहा है। उस साइड मत उड़ियो भाई, अभी सड़क है। नहीं, इसकी डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी आई गेस, नीचे रख देते हैं। हाँ हाँ। ओ भाई क्या बात है, भागा भागा भागा, तो जान वापस आ गई है उसमें, तो आई एम हैप्पी। सो गुड बाय करते हैं इसको, बाय बाय। बाय बाय। चलो चलो, वी हैव टू गो, यू आर गेटिंग लेट। आई एम गेटिंग रियली लेट मैन। चलो, आई एम हैप्पी फॉर हिम, फाइनली, बाय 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 बाय, आई एम हैप्पी फॉर हिम।